अवैध निर्माण पर चला बाबा का बुलडोजर। नमस्कार, मैं हूं रश्मि पांडे और आप देख रहे हैं हापुड़ हलचल। ये बड़ी खबर आपको दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज तुरंत कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के दोबारा सत्ता में आने के बाद भूमाफियाओं के खिलाफ सरकार एक्शन मोड में नजर आ रही है। वहीं उत्तर प्रदेश के जनपद हापुड़ में चिलचिलाती धूप में अवैध निर्माण को ध्वस्त कर कार्यवाही कर रही है। बता दें कि आज हापुड़ पिलखुआ विकास प्राधिकरण की टीम ने हापुड़ के किठौर और दोयमी क्षेत्र में कई अवैध निर्माणों को ध्वस्त किया। बता दें कि भूमाफिया प्राधिकरण को लाखों रुपए के राजस्व का चूना लगा रहे थे, जिन पर प्राधिकरण की टीम ने कार्रवाई करते हुए अवैध निर्माणों को ध्वस्त किया है। प्राधिकरण के सक्षम अधिकारी दिनेश कुमार सिंह के निर्देशन में प्राधिकरण की टीम ने अवैध निर्माण पर कार्रवाई की है। सर, आज प्राधिकरण द्वारा ध्वस्तीकरण का कार्यक्रम चलाया गया, कितने आपने कॉलोनी अवैध कॉलोनियां ध्वस्तीकरण की हैं और क्या? आज हमारा अभियान लगा था अवैध कॉलोनियों ध्वस्तीकरण का, जिसमें 3 कॉलोनियों को भी हम लोग ध्वस्त किए हैं और अभी 1-2 बची है, उस पर हम कार्रवाई करने जा रहे हैं। तो सर, क्या उनको कोई चेतावनी भी दी गई आपको? हाँ, प्रॉपर नोटिस जाता है, उस पर इनका जवाब लिया जाता है और युक्त उत्तर न मिलने के बाद ध्वस्तीकरण कार्रवाई की जाती है। प्राधिकरण की इस कार्यवाही से भूमाफियाओं में हड़कंप मचा है। बाबा का बुलडोजर लगातार अवैध निर्माणों पर गरजता नजर आ रहा है। प्राधिकरण के सक्षम अधिकारी का कहना है कि अवैध निर्माण के खिलाफ यह कार्यवाही आगे भी जारी रहेगी। हापुड़ से प्रवीण शर्मा की खास रिपोर्ट। इसी तरह की खबरों से खुद को अपडेट रखने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए आपका अपना चैनल हापुड़ हलचल।